यदि आपके मोबाइल के अंदर आवाज़ बहुत कम आती है, मोबाइल स्पीकर से आवाज़ बहुत कम सुनाई देती है आपको, जब भी आप गाना सुनते हैं या फिर किसी व्यक्ति से कॉल पर बात करते हैं, तो यहाँ पे स्पीकर में बहुत कम आवाज़ आती है। तो मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊँगा ना गाइज़, जिससे आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। यानी कि आपको अच्छी आवाज़ सुनाई देगी और ज़्यादा लाउडली आवाज़ सुनाई देगी। हो सकता है कि जो सेटिंग मैं आपको बता रहा हूँ, उस सेटिंग से आपके फ़ोन का स्पीकर भी खराब हो सकता है ये, इतनी तेज़ आवाज़ आएगी दोस्तों, यहाँ पे स्पीकर भी फट सकता है। तो आपको कितनी आवाज़ बढ़ानी है, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा, लेकिन आप आवाज़ इंक्रीज़ कर सकते हैं अपने मोबाइल के अंदर। यदि यहाँ पे इस स्पीकर में डस्ट चली गई है, पानी भर गया है, तो वो भी आप निकाल सकते हैं। ऐसी ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला काम तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में आप वॉल्यूम लिख दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा, ऐसी नई-नई ट्रिक्स सीखने के लिए। क्योंकि गाइज़ आपको इस चैनल पर डेली वीडियोज़ देखने को मिलती है और नई-नई ट्रिक्स देखने को मिलती है। तो आप ये काम ज़रूर कर लीजिएगा। अब आपको आपके फ़ोन के अंदर क्या करना है, यहाँ पे क्रोम एप्लीकेशन होता है, तो क्रोम एप्लीकेशन पे जाइएगा और इसमें जाने के बाद यहाँ आपको क्या सर्च करना है, यहाँ आपको सर्च करना है फिक्स माई स्पीकर। जैसे ही आप फिक्स से सर्च करेंगे, ऊपर आ जाएगा फिक्स माई स्पीकर। तो ये वेबसाइट आपको सर्च करनी है और इस वेबसाइट को सर्च करने के बाद में इस वेबसाइट पे क्लिक भी कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब गाइज़ यहाँ आप देखिए, आपको यहाँ पर ये आइकन दिखाई देगा, ठीक है? यहाँ पे ये वाटर की ड्रॉप्स आपको दिखाई देगी। तो आपको क्या करना है, जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे ना, तो आपके फ़ोन में एक ऐसा साउंड निकलेगा दोस्तों, ऐसा आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा और हाई इंटेंसिटी का साउंड निकलेगा, ठीक है? तो उस साउंड से क्या होता है ना दोस्तों कि आपके फ़ोन में यहाँ पे स्पीकर में यदि डस्ट है या फिर यहाँ पे पानी चला गया है, तो वो सब कुछ बाहर निकल जाता है। ऐसा साउंड निकलता है दोस्तों। अब मैं आपको सुनाऊँगा भी, जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूँगा तो वो आपको आवाज़ सुनाई देगी, आपका फ़ोन वाइब्रेट भी करेगा और जैसे ही मैं वापस इस पे क्लिक कर दूँगा तो वो बंद हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे 1 से 2 मिनट के लिए कम से कम यहाँ पे साउंड को प्ले करके रखना है। जैसे कि मैं इस पे क्लिक करता हूँ, इस पे तो गाइज़ आपने देखा यहाँ पे जैसे ही मैंने इस पे क्लिक किया तो आवाज़ आई और जैसे ही वापस मैंने इस पे क्लिक किया तो ये आवाज़ बंद हो गई। तो आप यहाँ पे 1 से 2 मिनट तक प्ले करके रखिएगा, सारा पानी बाहर निकल जाएगा, सारी डस्ट इससे बाहर निकल जाएगी, ठीक है? तो इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन के स्पीकर में आवाज़ अच्छी आने लगेगी, ज़्यादा आवाज़ आने लगेगी, लाउडली आवाज़ आने लगेगी। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। इसके बाद में कुछ सेटिंग्स आपको करनी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको आपके फ़ोन के अंदर सेटिंग्स वाले ऐप में जाना है। इसके बाद में यहाँ पर मीडिया एंड मोड्स एंड रूटीन्स का ऑप्शन दिखेगा। इसके जस्ट नीचे आपको साउंड्स एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखेगा। ये मैं आपको सैमसंग मोबाइल में बता रहा हूँ। आपको किसी अदर कंपनी के मोबाइल में हो सकता है साउंड एंड वाइब्रेशन का ही ऑप्शन दिखाई दे, तो इस पे क्लिक करना है। इसके बाद में गाइज़ यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। वॉल्यूम का ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आप यदि क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप रिंगटोन की वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं, मीडिया की वॉल्यूम यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, ठीक है? इसके बाद में ये सारी वॉल्यूम आप बढ़ा सकते हैं। यूज़ वॉल्यूम बटन्स फॉर मीडिया, तो इसको ऑन कर दीजिए। इसके बाद में 3 डॉट पे क्लिक करना, मीडिया वॉल्यूम लिमिट, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करोगे, यहाँ पे इसको इस टाइप से ऑन करेंगे आप। ऑन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाइप से आप यहाँ पे डेसिबल इंक्रीज़ कर सकते हैं। कस्टम वॉल्यूम लिमिट यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे 100 डेसिबल कर दीजिएगा। इससे दोस्तों आपको आवाज़ अच्छी सुनाई देगी और काफ़ी लाउडली आवाज़ सुनाई देगी। तो ये चीज़ आप कर लेंगे। इस चीज़ को करने के बाद में अब एक काम और कर लीजिएगा। 2 सेटिंग मैंने आपको बता दी, इन दोनों सेटिंग से गाइज़ आपके फ़ोन में अच्छी आवाज़ आने लगेगी और यदि फिर भी आवाज़ अच्छी नहीं आती है, तो एक काम करिएगा, प्ले स्टोर पे जाइएगा और सर्च बार में जाकर के यहाँ पर आपको सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर। सिंपल सा ये सर्च करिएगा और इसको आप जैसे ही सर्च करते हैं, तो यहाँ आप देखिए आपको ये जो एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पे ये अभी इंस्टॉल हो जाता है और इंस्टॉल होने के बाद में मैं आपको इसकी प्रोसेसिंग बता देता हूँ। अच्छा एप्लीकेशन है, यहाँ पे इसको आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे 4.5 स्टार रेटिंग है, अच्छी रेटिंग है और ज़्यादा एमबी का भी नहीं है। यहाँ पे 3.6 एमबी का है और यहाँ पे 10 लाख से भी ज़्यादा लोग इस एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं गाइज़। तो यहाँ पे ये इंस्टॉल हो गया, अब हम ओपन पे क्लिक कर देंगे। ओपन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप अलाउ पे क्लिक कर दीजिएगा नोटिफ़िकेशन के लिए, तो हम इस पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे ये बूस्टर ऑन हो चुका है दोस्तों, अब अच्छी आवाज़ आने लगेगी आपके फ़ोन में और बहुत लाउडली आवाज़ आने लगेगी। आप गाना सुनेंगे तब भी, किसी से कॉल पर बात करेंगे तब भी। यहाँ पे आप 125% इंक्रीज़ कर सकते हैं,
150% इंक्रीज़ कर सकते हैं, 175% इंक्रीज़ कर सकते हैं और मैक्सिमम भी आप इंक्रीज़ कर सकते हैं। ठीक है गाइस, यहाँ पे म्यूज़िक प्लेयर आपको दिखेगा, तो यहाँ से आप गाना सुन कर के भी चेक कर सकते हैं कि कितनी आवाज़ आ रही है। यहाँ लिखा हुआ है ऑटो इनेबल बूस्टर ऑन ऐप स्टार्ट, इसको ऑन कर दीजिएगा। ऑटो स्टार्ट बूस्टर ऑन डिवाइस रिबूट, इसको भी आप ऑन कर दीजिएगा और बूस्टर स्विच इन नोटिफिकेशन बार, इसको ऑन रखिएगा। यानी इन तीनों चीज़ों को ऑन करके रखना है, जिससे आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऑटोमेटिकली सारे सिस्टम्स ऑन रहेंगे और आवाज़ अच्छी आने लगेगी। ये नॉर्मल सेटिंग है इस ऐप के अंदर। यहाँ पे आप डबल वॉल्यूम इंक्रीज़ कर सकते हैं इस एप्लीकेशन से और 100% आपके फ़ोन के अंदर दोस्तों अच्छी आवाज़ आने लग जाएगी। कम आवाज़ आती है यहाँ पे फ़ोन के स्पीकर से, तो बस आपको जो सेटिंग्स मैंने बताई है और इस एप्लीकेशन से आप अच्छी आवाज़ बढ़ा सकते हैं और लाउडली आप गाने सुन सकते हैं और कॉल पर बात कर सकते हैं। तो आपके यहाँ पे फ़ोन के अंदर वॉल्यूम कम आने वाली प्रॉब्लम तो सॉल्व हो चुकी है। अब आप एक काम कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में वॉल्यूम लिख दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी नई-नई ट्रिक्स मैं आपको डेली देता रहता हूँ। तो मिलते हैं गाइस अगली नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।